गुड मॉर्निंग सुमित जी। सुमित जी आप कहाँ हो? अमीषा जी ने आपको कॉल की है, बहुत ही अर्जेंट बात करनी है। सुमित जी आप कहाँ हैं? अमीषा जी का कॉल आया है। सुमित जी सुन पा रहे हैं? अमीषा जी ने आपको फ़ोन किया है, प्लीज़ पिक अप द कॉल। सुमित जी प्लीज़ पिक अप द कॉल। अमीषा जी का कॉल आया है, प्लीज़ पिक अप द कॉल। सुमित जी प्लीज़ पिक अप द कॉल।